जब कोई खर्राटे मारता है तब वो डेफिनेटली ड्रीम नहीं देखता। ऐसा क्यों? जब हम सोते हैं तब हमारी दो स्टेट्स हो सकती है, एक रैम यानी रैपिड आई मूवमेंट और दूसरी नॉन रैम यानी नॉन रैपिड आई मूवमेंट। रैम स्टेट में हमारी आँख बंद होने पर भी अंदर ही अंदर हिलता रहता है। जब हम सपना देखते हैं तब हम रैम स्टेट में होते हैं और रैपिड आई मूवमेंट के चलते हम सपना देखते हैं। जब कोई खर्राटे मारता है तब वो नॉन रैम स्टेट में होता है, मतलब नॉन आई मूवमेंट स्टेट में, इसलिए वो सपना भी नहीं देखता। क्या आपको कभी किसी ने खर्राटे मार के जगाया है? कमेंट करके ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।